Hello students, in last video we saw nth term of an AP. So nth term of an AP TN is A plus N minus 1 into D, where TN is equal to nth term, A is equal to first term, N is equal to number of terms, and D is equal to common difference. Okay, now you should know number of terms. Okay, it is always natural. एंड नेचुरल नंबर स्टार्ट्स फ्रॉम 1, 2, 3, 4, 5. इसका क्या मतलब बेटा? एन हमेशा नेचुरल रहेगा. जैसे किसी क्वेश्चन में आंसर आ गया एन इज इक्वल टू माइनस टू, तो वो रॉन्ग. ओके, वो ऐसा हो ही नहीं सकता. माइनस टू इस सीरीज का कोई भी टर्म नहीं होगा. क्लियर? सो एन इज ऑलवेज नेचुरल नंबर. सो एन बिलोंग्स टू कैपिटल एन, वेयर कैपिटल एन इज नेचुरल नंबर. क्लियर? नाउ एंड वन मोर थिंग, इफ लास्ट टर्म इज एल, देन एल इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी. ओके, वेन एवर इन द क्वेश्चन वी हैव गिवन लास्ट टर्म, देन वी हैव टू अप्लाई दिस फॉर्मूला. क्लियर? नाउ सी द क्वेश्चंस. So question, the last term of progression, the last term of progression 8, 15, 22 - is 218. Find the number of terms. Find the number of terms. So this is the question. Okay. So what question says? The last term of progression 8, 15, 22. See, the difference of 8 and 15 is 7. 15 plus 7, 22. That means it is an AP. Is 218 last term. That means last term we have given the value of L, which is 218. Then find the number of terms. That means what we have to find? N. That means we should have A and D also. Whenever we have given series, we can easily find A and D. A is equal to 8 and D second term minus first term. Clear? So, solution, let first term, comma, common difference and last term are A, D, L. A, D, L. Clear? So, A is equal to, given that 8, 15, 22, -. So, A is equal to 8. A is equal to 8. D, second term minus first term is equal to 7. N means number of terms we have to find. And the last term L is equal to 218. Clear? Now, since L is equal to A plus N minus 1 into D, the value of L is 218. The value of A is 8 plus N minus 1. The value of D is 7.
क्लियर. नाउ मल्टीप्लाई बाय 7. सो 218 प्लस 8. नाउ मल्टीप्लाई बाय 7. 7 एंड माइनस 7. क्लियर. नाउ 8 माइनस 7. 8 माइनस 7 1 प्लस 7 एंड. क्लियर. नाउ ट्रांसफर ऑफ 1. सो 218 माइनस 1 इज इक्वल टू 7 एंड. 218 माइनस 1 217 इज इक्वल टू 7 एन. सो एन इज इक्वल टू 217 अपॉन 7. क्लियर. सो 7 वन्स आर 7, 3s आर एंड 7 वन्स आर. हैंस एन इज इक्वल टू 31. सो वी कैन राइट एन इज इक्वल टू 31 नंबर ऑफ टर्म्स. ओके. सो नंबर ऑफ टर्म्स n इज इक्वल टू 31. क्लियर. ओके. सो दिस इज द क्वेश्चन. सो l इज इक्वल टू a प्लस n माइनस 1 इनटू d. वी हैव गिवन l एंड वी हैव गिवन सीरीज. सो विद द हेल्प ऑफ सीरीज वी कैन इजीली फाइंड a एंड d. फर्स्ट टर्म इज a एंड कॉमन डिफरेंस सेकेंड टर्म माइनस फर्स्ट टर्म. सो वी गॉट d एंड देन पुटिंग द वैल्यूज ऑफ l, a एंड d to find the value of n. Clear? Now see the next question. Yes. Next question is, is 302 is the question is 302 a term of AP 3, 8, 13, 18. Okay. In last question, we find n is equal to 31 and 31 is natural number. Okay. So we can say in that series, the number of terms are 31. Okay. Now see, is 302 a term of AP 3, 8, 13, 18. इसका क्या मतलब है कि 302 क्या इस सीरीज का कोई टर्म है? क्या कोई टर्म है? दैट मीन्स वॉट वी टू फाइंड n. और n हमेशा कैसा रहना चाहिए? नेचुरल. देखते हैं. लेट अस सी. सो लेट फर्स्ट टर्म कॉमन डिफरेंस एंड nth टर्म ऑफ एन ए पी आर ए डी टी एन राइट. सो टी एन इज इक्वल टू लेट द nth टर्म इज 302. nth टर्म इज 302. इसका क्या है? कोई टर्म है? तो इसको क्या ले लिया बेटा हमने? nth टर्म. टी एन इज इक्वल टू. इसका क्या मतलब है? क्या फाइंड करना है बेटा हमें? n नंबर ऑफ टर्म्स. राइट. ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकेंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, ये फोर्थ टर्म है. तो हमें ये पता लगाना है कि क्या 302 कौन सा टर्म है? 18 है कि 25 है, 37 है? दैट मीन्स क्या फाइंड करना है बेटा हमें? n. ठीक. सो n वी हैव टू फाइंड. Now a is equal to, that means given that series क्या है बेटा? 3, 8, 13, 18. So a is equal to 3 and d कैसे find करते हैं? Second term minus first term. So we have 5. Clear? Now we have a, d, t, n. With the help of these three, we can easily find the value of n. Since tn is equal to
a plus n minus 1 into d. So a plus n minus 1 into d, clear? So the value of tn is 302, the value of a is 3, and we have to find d, the value of d is 5, clear? So 302 is equal to 3 plus, now multiply by 5, so 5n minus 5, 5n minus 5, 302 is equal to, now 3 minus 5, minus 2, 3 minus 5, minus 2, plus 5n, clear? Transfer of 2, so 302 plus 2 is equal to 5n, clear? Now 302 plus 2, 304 is equal to 5n. So n is equal to 304 upon 5. Whether they 304 is cancelled by 5? No. If there is 305, then we can cancel by 5. That means we got fractional value of n, and n is always natural number. Since n is always natural number. Okay? So 302 is not any term of the series. Of the series 3, 8, 13, dash dash. Clear? So this is the answer. ठीक? अब अगर 303 करता, यहाँ पे क्या लिखते बेटा हम 303, यहाँ पे क्या आता 303, फिर ये 303, 303 plus 2, 305, फिर 305 upon 5, 5, 6 are 30 and 5 ones are 31, clear? इसलिए ये याद रहेगा कि नहीं बेटा, n is always natural number, तो n हमेशा क्या रहेगा, natural number. अगर क्वेश्चन में नहीं आया तो वो टर्म, ये मतलब 302 इस सीरीज का कोई भी टर्म नहीं है, लेकिन 303 है. अभी हमने आपको एग्जांपल बताए थे कि अगर हम 2 की जगह 3 कर दे, यहाँ 2 की जगह क्या आ जाएगा 3, ट्रांसफर करेंगे तो क्या हो जाएगा 305 हो जाएगा बेटा, क्लियर? और फिर 305 कैंसिल होता है 5 से, 31 टाइम्स, क्लियर? तो आप कह सकते हैं कि 302 इज नॉट एनी टर्म ऑफ दिस सीरीज, बट 303 इज 31st टर्म ऑफ दिस सीरीज, क्लियर? तो हाँ, जरूरी नहीं बेटा कि हमेशा n का वैल्यू नेचुरल मिले, क्लियर? नाउ सी नेक्स्ट क्वेश्चन, वन मोर क्वेश्चन इज, टेक दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, इज 113 अ टर्म ऑफ ए पी माइनस वन, माइनस वन, फाइव, 11 dash dash. Okay, so in this question we have to find whether 113 is any term of the series, clear? That means we have to find the number of terms, clear? Let first term common difference and nth term of AP are A, D, T, N. So nth term is 1, 1, 3. Nth term is 1, 1, 3. First term A is equal to minus 1. And we can easily find common difference. Common difference means second term minus first term.
Second term is 5. First term is minus 1. So make a bracket. So minus minus plus. So 5 plus 1 is equal to 6. Now we have D is equal to 6. A is equal to minus 1. Tn is equal to 1, 1, 3. That means what we have to find? N. Our formula is Tn is equal to A plus n minus 1 into d. Okay, the value of Tn is 113, the value of a minus 1, n minus 1, d 6. Clear? Now 113 is equal to minus 1 plus, now multiply by 6, 6n minus 6. So minus 1 minus 6, minus 1 minus 6, minus 7 plus 6n, minus transfer of minus 7 plus 7 is equal to 6n. So 113 plus 7, 120 is equal to 6n. Clear? So 120 upon 6n. 6 ones are 6, 6 twos are 12, and put 0. So n is equal to 20, which is natural number. So we can say 113 is 20th term of this series. Clear? In last question, we got n in fractional value. So we can't say that term is a term of the series. Clear? But in this question, n is equal to 20. So 20 is natural. So we can say 113. So 113 is the 20th term of given series. 20th term of given series. क्लियर? तो बेटा एक हमने पॉजिटिव बता दिया और एक नेगेटिव बता दिया. ठीक है, चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन. आई थिंक देयर इज नो डाउट इन दिस क्वेश्चन. सी, नेक्स्ट क्वेश्चन. सो nth टर्म ऑफ n ap इज tn इज इक्वल टू a प्लस n minus 1 into d. Clear? Where Tn is equal to nth term, a is equal to first term, n is equal to number of terms, and d is equal to common difference. Now find the twelfth term of AP 6, 10, 14, dash dash 86 from last. Clear? So this is the question. Find the 12th term of AP 6, 10, 14, 86 from last. मतलब क्या find करना है? Last से 12th term find करना है. Clear? अब देखते हैं बेटा इसको कैसे solve करना है. Solution. Now see बेटा, in this question we have given series, this is series. अब क्या क्या दिया देखो. First term दिया है, common difference easily find कर सकते हैं. And then what is this? Last term, 86L. That means we have given A, D and L. Clear? So let first term common difference last term of
ए पी आर ए डी एल. क्लियर? क्वेश्चन में क्या बोला बेटा, 12 टर्म फाइंड करना है, लेकिन कहां से? फ्रॉम लास्ट से. तो सबसे पहले लास्ट टर्म क्या है बेटा? 86. राइट? अभी हमें ये नहीं मालूम कि 86 कौन सा टर्म है. ये क्या है बेटा? फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म, ये थर्ड टर्म, लेकिन ये हमें नहीं मालूम. तो सबसे पहले हम क्या फाइंड करेंगे? नंबर ऑफ टर्म्स. क्या फाइंड करेंगे? नंबर ऑफ टर्म्स, दैट मीन्स एन. दैट मीन्स एन. फिर देखते हैं कि हमें 12 टर्म निकालना है फ्रॉम लास्ट. ओके, सो लेट द फर्स्ट टर्म कॉमन डिफरेंस लास्ट टर्म ऑफ ए पी आर ए डी एल. सो वॉट वी हैव गिवन, एल इज इक्वल टू 86. एल इज इक्वल टू 86. एल इज इक्वल टू 86. ए इज इक्वल टू 6 फर्स्ट टर्म. एंड डी कैसे फाइंड करते हैं? सेकेंड टर्म माइनस फर्स्ट टर्म. कितना आ गया बेटा? 4. तो बेटा देखो, एल भी मिल गया, ए भी मिल गया, डी भी मिल गया. क्या फाइंड करेंगे सबसे पहले हम? एन. सो अप्लाई द फॉर्मूला, एल इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस 1 इन टू डी. द वैल्यू ऑफ एल इज 86, द वैल्यू ऑफ ए इज 6, एंड एन वी हैव टू फाइंड, डी 4. क्लियर? सो 86, 6 मल्टीप्लाई बाय 4, 4n माइनस 4, 4n माइनस 4. नाउ 6 माइनस 4, 2. सो वी हैव 86 इज इक्वल टू 6 माइनस 4, 2 प्लस 4n. नाउ ट्रांसफर ऑफ 2. 86 माइनस 2 इज इक्वल टू 4n. 86 माइनस 2, 84. क्लियर? सो 84 अपॉन 4, राइट? 4 टू जार 8, 4 वन जार, सो n इज इक्वल टू 21, विच इज नेचुरल. सो इट इज कन्फर्म दैट देयर आर 21 टर्म्स इन दिस सीरीज. ये कन्फर्म हो गया बेटा. कितने टर्म्स है? 21, राइट? सो वी हैव 21 टर्म्स. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So how many terms we have? 21. Now what way to find 12th term? From last. 12th term from last. See, this is first, second, third. Cut karte jao. 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th. Okay? So, 12th term, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 12th term from last is 10th term from starting. Is 10th term from starting. Clear? समझ में आया कि नहीं बेटा? अगर आपको लास्ट से निकालना हो तो आप उसको कट करते जाओ जितनी भी टर्म्स बोलेंगे, लेकिन आप जब भी फॉर्म लगाओगे तो स्टार्टिंग वाला लगाते हैं. स्टार्टिंग का ही है, एन ए टी एन इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस 1 इन टू डी. तो क्या बोलना है बेटा? सो 12th टर्म फ्रॉम लास्ट इज इक्वल टू 10th टर्म फ्रॉम स्टार्टिंग. क्लियर हो गया बेटा? तो आपने यहां 12th टर्म पे क्या आया था बेटा? 10 आया था, तो ये स्टार्टिंग से कौन सा हो गया बेटा? 10th टर्म. सो टी 10 फाइंड करना है. नाउ टी 10 इज इक्वल टू, सिंस टी एन इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस 1 इन टू डी. सो टी 10 इज इक्वल टू ए प्लस 10 माइनस 1 इन टू डी. ए प्लस 10 माइनस 1 इन टू डी. पुट द वैल्यू ऑफ ए. ए इज 6, 10 माइनस 1 9, एंड द वैल्यू ऑफ डी इज 4. सो 6
plus 9 fours are 36. So 36 plus 6, 42. So the last, the 12th term from last is 42. ये क्लियर हुआ कि नहीं, एक बार और देख लो बेटा इसको. क्या फाइंड करना था? फाइंड द 12th टर्म ऑफ ए पी 6, 10, 14, -86 फ्रॉम लास्ट. मतलब लास्ट से हमें 12th टर्म फाइंड करना है. ठीक, लेट फर्स्ट टर्म कॉमन डिफरेंस, लास्ट टर्म ऑफ ए पी आर ए डी एल. तो L का वैल्यू कितना है? 86. A 6 हो गया. D कैसे निकालते हैं? 10 - 6 = 4. और हमें सबसे पहले क्या फाइंड करना पड़ेगा बेटा? N. ठीक, तो L इज इक्वल टू A प्लस N माइनस 1 टू D. इससे हमने N की वैल्यू कितनी निकाले? हमने 21. अब बताओ ये 21 क्या है? नेचुरल नंबर है, इसलिए हमने यहाँ पे काउंटिंग किया 1, 2, 3, 4, 5, 6 से अप टू 21. इज इट क्लियर? नाउ व्हाट वे टू फाइंड? फाइंड द 12th टर्म ऑफ ए पी फ्रॉम लास्ट. फ्रॉम लास्ट के कारण यहां से कट करते गए 12 टाइम्स. 12 में कितना आया बेटा? यहां 10 आया. तो आप क्या बोलोगे? 12th टर्म फ्रॉम लास्ट इज इक्वल टू 10th टर्म फ्रॉम स्टार्टिंग. दैट मीन्स व्हाट वे टू फाइंड? t10. एंड t10 इज इक्वल टू a प्लस 10 माइनस 1 इंटू डी. ओके, नाउ सपोज We have to find 15 term from last. अब 15 कैसे आएगा? यहाँ 12 आएगा, 13, 14, 15. किस पे आया बेटा? 7 पे. तो आप क्या कहेंगे? 15 term from last is equal to 7th term from starting. Clear? Any doubt बेटा? So, this is different type of question. अब अगर वो ये बोले कि फाइंड द 12th टर्म ऑफ ए पी, तो आप सीधे सीधे फॉर्म लगा लोगे. ए कितना है बेटा? 6. डी कितना आएगा? 4. आपको क्या निकालना है? 12th टर्म, दैट मीन्स t12. लेकिन अगर फ्रॉम लास्ट बोला तो सबसे पहले आपको क्या फाइंड करना पड़ेगा? 21. n निकालना पड़ेगा. n की वैल्यू निकाले. n की वैल्यू कितनी आई बेटा? 21. उसके बाद 21 तक आपको रफ में नोट डाउन करना है और फिर इसके बाद रिवर्सली इसको कट करना है. क्लियर? सो दीज आर द क्वेश्चंस. नाउ इन नेक्स्ट वीडियो वी विल सी सम अदर क्वेश्चंस. ओके, थैंक यू.